अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज माशाल्लाह मेरे दोस्त मैं ना आपको डेरा गाजी खान की मंडी का मेरे भाई आपको विज़िट कराने लगा हूँ। मेरे भाई आपको पूरी मंडी का विज़िट कराऊंगा। सिर्फ आपने वीडियो सिर्फ मेरे भाई आपने मुकम्मल देखनी होगी। पूरी मेरे भाई आपको डिटेल आपको बताता हूँ और मैं कौन से आपको जानवर दिखाता हूँ, किस नस्ल का आपको जानवर दिखाता हूँ। इंशाल्लाह जो जानवर दिखाऊँगा ना इंशाल्लाह मेरे भाई यकीनन आपका दिल खुश होगा। सिर्फ आपने वीडियो मुकम्मल देखेंगे। आज जी मंडी पे मौजूद हो ना, आज एक के बाद पूछेंगे इंशाल्लाह आपको शेयर करेंगे मेरे भाई आज डेरा गाजी खान की मंडी की क्या रूटीन जा रही है। पहले से महंगी जा रही है, सस्ती जा रही है और जानवरों की क्वालिटी में आपको दिखाऊंगा क्वालिटी में क्या फ़र्क है, रेट में क्या फ़र्क है। अपने शहर से भी रेट चेक कर लेना, यहाँ से भी रेट चेक कर लेना, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा मेरे भाई। जो रेट आपको इंशाल्लाह बताऊँगा मेरे भाई पूछ के, उम्मीद है मुझे वो मुनासिब रेट में आपको ना पूछ के बताऊंगा मेरे भाई, क्योंकि उनके चीज़ें भाई लोगों की चीज़ें मेरी तो है नहीं, मैं अपनी तरफ कुछ भी नहीं कह सकता। उससे रेट पूछ के आगे ना मैं आपको रेट वगैरह शेयर करूंगा। मैं जो मंडी पे मौजूद हूँ, ये डेरा गाजी खान की मंडी है। दिन जो है ना बुध का दिन है, ये बुध वाले दिन डेरा गाजी खान की मंडी लगती है, हफ्ते और बुध लगती है। अगर इस मंडी पर आना चाहते हैं मुझसे रब्ता करके आप आ सकते हैं। नए हफ्ते भी लगती है और इतवार भी लगती है, जुमेरात भी लगती है, जुम्मे भी लगती है। अगर उस पर आना चाहते हैं मुझसे रब्ता करके आप आ जाएँ। 200 रुपये में फ़ीजा में कहीं नाम लूँगा, उसमें मेरी जवाबदारी पे होगी। आप मेरे साथ रब्ता करके इंशाल्लाह आप आ सकते हैं। बाकी आपको मंडी का विज़िट कराता हूँ, एक बात पूछ के इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। ये देख लें मेरे भाई, सबसे पहले नंबर 1 पे ना आपको अकेली भेड़ आपको दिखा रहा हूँ। लाखे में अलहमदुलिल्लाह भेड़ आ रही है। आप भेड़ों की पहचान करें मेरे भाई, आप इनका नकोड़ा आप इनका चेक करें, ये चीज़ होती है मेरे भाई। और नस्ल की पहचान, बात छोटी बड़ी की नहीं होती भैया, बात एक नस्ल की होती है। बाकी भाई से इसका रेट पूछते हैं, इसकी तफसील पूछते हैं, गब्बन है खाली है कितने सुबह में पूरे डिटेल इंशाल्लाह पूछ के आपको शेयर करेंगे। मंडी की रूटीन भी आपको पूछ के बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम भैयान। भैया सबसे पहले अपना तारुफ करें, ये मंडी कहाँ की लगी हुई है और ये दिन कौन सा है? बुध का दिन है। और ये भेड़ मेरे भाई आप चेक कर रहे हैं। आज आप ना ये मुझे बताएं भेड़ कितने दांत है? चार दांत। कितने सुबह में? दूसरा सुबह में। प्रेग्नेंट है, खाली है? 1 महीना लेट है। 1 महीना लेट है। और आपके सामने भाई कहता है 1 महीने इसको लेट है, 4 महीने की प्रेग्नेंट है। और पूछ के आपको अगर शेयर करो 4 दांत है मुँह से। और आपके सामने दूसरा सुबह में। मंडी की क्या सूरत हाल है आजकल? मठाए, उसकी वजह क्या है? अच्छा, 7 बजे क्या माल महंगे यहाँ पे? क्या नहीं माल महंगे क्या यहाँ पे? पहले से कितना सस्ता है? 8,000 जानवर कल मिलता है। अच्छा, इसकी क्या डिमांड कर रहे हो? फाइनल कितने की? जिसमें एक पैसे की कमी पैसे लो 30,000 के। आपके सामने मेरे भाई 30,000 के गब्बन और तैयार भेड़ आपको 30,000 की मिल रही है। बाकी ये भी मेरे भाई मैं आपको ना हैवी भेड़ें अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखाने लगा हूँ। काफ़ी दोस्त कहते हैं ना यार ये सभी आप ना कोई हमें हैवी बहुत ही बड़ी हमें भेड़ें दिखाए। आज मैं आपको बड़ी भेड़ें का अल्हम्दुलिल्लाह आपको शौक़ करवाने लगा। कक्के भी आपको दिखा रहा हूँ, इसमें लाकी भी हैं, कचली भी हैं आपके सामने माशाल्लाह। आप इनके नकोड़े, आप इनके फेस मेरे भाई आप चक्कर ये देख के माशाल्लाह। बाकी इससे पूछेंगे और टोटल तादाद में कितनी है और हमाने वगैरह भी आपको देखा। ये है भेड़ों के हमाने देखे माशाल्लाह, ये देखें कितना बड़े हमाने माशाल्लाह। ये तैयार है? कितना टाइम के हैं? 5 में। ये देख ले मेरे भाई आपके सामने। और इनका भी आप हमाना देखें, ये देखें हमाने देखें मेरे भाई माशाल्लाह। भाई कहते तैयार ही भेड़े हैं भैया। ये टोटल कितनी भेड़े हैं? 7 भेड़े हैं। 7 तो 8 भेड़े कि 7-8 है? 8 भेड़े। ये कितने सुबह में है? 4 सुबह में, 2 सुबह में, 1 सुबह में है। पहला सुबह दूसरा सुबह, ये पहला और दूसरा सुबह ये मेरे भाई आपके सामने है। और मुंह से क्या है? 2 दांत 4 दांत। 2 दांत 4 दांत। क्या डिमांड कर रहे हैं भेड़ों की? 35। फाइनल कितने की देंगे? आपके सामने मेरे भाई भेड़ें भी आप देखें 30,000 के हिसाब से ये आपको लाट अल्हम्दुलिल्लाह मिलेगी। एक हद का रेट और होगा, लाट उठाएं 30,000 के हिसाब से मिले। आप इतना रेट क्यों? ये लाट के हिसाब से ऐसा मिलेगा, जो अलग लेगा तो उसका अलग डिमांड होगा। आप वजह क्या है? आप इतने काम देने क्यों लगे? इसकी वजह क्या है? डाउन है, मंडी डाउन है, गाहक नहीं है। पहले से कितना डाउन है?
बहुत डाउन है पहले से। तकरीबन के 2000, 5000, 10,000, 15,000, 20,000, 10,000 5,000 डाउन है पहले से। पहले से 5 तो 10,000 भाई कह रहा है ये मंडी टाउन। आप सामने, मैं आपके सामने मेरे भी बेड़े, आप इनकी नस्ल की पहचान करें। अगर ये लाट चाहिए आना पड़ेगा, कार्गो नहीं करूँगा मेरे भाई, खुद आके देखभाल के चीज़ लेके जाओ, उसमें ज़्यादा बेहतर ही होगा मेरे भाई। बाकी आपको और भी नस्ल की पहचान करवाता हूँ, आप ये भी देखें माशाल्लाह। आप ये भेड़ मेरे माशाल्लाह ये चेक करें, चचू दिखाएँ भेड़ें, आप ये भी मेरे भाई भेड़ें देखें। आपको लाटें भी दिखाता हूँ, एक एक दो दो करके दिखाता हूँ। इसका मकसद क्या है, लेकिन मैं कहता हूँ मेरे भाई जो दोस्त एक लेता है, दो लेता है, उनको भी पता होना चाहिए एक दो का भेड़ का क्या रेट होता है। नस्ल के मुताबिक मेरे भाई आपको इनके रेट मिलेंगे। बाकी और ये भी चाचू से पूछते हैं, इनके पास 2 भेड़ें हैं, इनकी क्या डिमांड करते हैं, पुराना चाहें कितने सुबह में, पूरी तफसील पूछेंगे। चाचू ये क्या डिमांड करने लगे इनके? 25 हज़ार। ये पुराना चाह खाली है, कितने के टाइम के, कितने सुबह में है? 3 महीने बाकी 1 महीना देखना। मुँह से क्या है? मुँह से 4 दांत, 3 महीने की पुराना, 25 हज़ार इनका डिमांड है। आपके सामने मेरे भी रेट सुन रहे होंगे, इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश होगा। रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब रेट में आपको मिलेगी। बाकी ये भी अकेली भेड़ मेरे भी आप चेक करें, आपको नस्ल की पहचान करवाने लगा हूँ मेरे भी, आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। आप आ जाए मेरे भी, अभी से आपको इंशाल्लाह रेट मुनासिब मिल रहे हैं। कल का पता नहीं है, अगली मंडी का पता नहीं है, उनके क्या रुझान है अभी, लेकिन फ़िलहाल मुनासिब रेट जा रहे हैं। बाकी ये इस भाई से भी पूछ लें कि क्या डिमांड करते हैं। भाई क्या डिमांड कर रहे हैं भेड़ की? फैन कितने के देंगे? 25 की। खीरी है, 2 दांत है, 4 दांत है, दांत के। और देखिए मेरे भाई 2 दांत है और पुराना चाय खाली है। कितना टाइम के? 3 महीने के पुराना चाय मेरे भाई आपके सामने 25 हज़ार इसकी मालिक डिमांड करने लगे। कार्गो नहीं होगी, खुद आपको आना पड़ेगा मेरे भाई। और चीज़ मेरे भी आप ये अपने पहचान कर लिए। बाकी ये लाट में माशाल्लाह आपको दिखा रहा हूँ, ये भी लाट मेरे भी आप चेक करनी होगी मेरे माशाल्लाह। लाट के हिसाब से लेंगे मेरे भाई, इसमें मज़ीद भी और भी कमी पेशी हो जाएगी। नस्लें लेनी है, आपने मुनासिब जानवर लेना है, डेरा गाजी खां की मंडी का एक बार लाजम विजिट करें। हमारे पास है मुंद्रा गोट फार्म पे, इंशाल्लाह आपकी सोच से इंशाल्लाह मेरे भी आपको यहाँ पर ना मुनासिब जानवर इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। बाकी इस भाई से बिराई पूछते हैं कि क्या डिमांड करते हैं, टोटल कितनी है, और इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश होगा। अस्सलाम वालेकुम भैयान, भाई कितने भेड़े हैं? 7 भेड़े। क्या डिमांड कर रहे हैं? 35 हज़ार। फाइनल कितने के देंगे? 25 हज़ार के हिसाब से। कितने सुबह में है? पहला, दूसरा, तीसरा। कितना टाइम की पुराना चाय? 3 महीने की पुराने चाय गब्बन बता रहा है मेरे भाई आपके सामने 25 हज़ार इसमें मालिक डिमांड करे। ये मुंद्रा भी साथ देंगे, ये मुंद्रा भी मेरे भाई आपको 25 हज़ार का मिलेगा। रेट माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब है मेरे भाई। आप निकले अभी आजकल निकले मेरे भाई, आप मुनासिब पैसे में 2-4 लाख से इंशाल्लाह आप अच्छे एक मुनासिब पैसे में ना आप एक गोट फार्मिंग आप कर देते हैं। अगर पहली बार एक बिज़नेस कारोबार करना चाहते हैं मेरे भाई, आप आ जाएं इंशाल्लाह आपको यहाँ से ना आपको इंशाल्लाह मुनासिब रेट आपको मिलेगा। बाकी ये भी माशाल्लाह आपको लाट आपको दिखा रहा हूँ, ये भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी लाट खड़ी हुई है, नस्लें वाली माशाल्लाह भेड़ें खड़ी हैं मेरे भाई। बात छोटी बड़ी की नहीं होती, कितनी बार आपको बोल चुका हूँ, लेकिन नस्ल वाली नस्ल के ऊपर बात होती। थोड़ी रखें लेकिन चीज़ें साफ रखें, उसमें कल को आपको फ़ायदा होना है मेरे भाई। आप ऐसा करें, गोट फार्मिंग करें भेड़ों की, जो मुंदरे होंगे ना, मेल होंगे ना, वो आप कुर्बानी पे सेल करते रहें। जो मादी होंगी, फीमेल भेड़ें होंगी ना, वो आप फार्मिंग में बढ़ाते जाएँ। ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार में बरकत होती है। आप बिस्मिल्लाह पढ़ के आप आएँगे, पाकिस्तान के जितने गोट फार्म जितने भी हैं ना, आपको इंशाल्लाह 10 हज़ार 15 हज़ार आपको मुनासिब आपको रेट इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। बाकी भाई से इसके कीमत पूछते हैं, यार कीमत से कीमत पूछेंगे क्या डिमांड कर रहे हैं, टोटल कितनी है, इंशाल्लाह मज़ा आएगा आपको बात सुनने में इंशाल्लाह। भाई कितनी भेड़ें हैं? 11 भेड़ें हैं और पुराने खाली हैं। कितना टाइम की? 3 महीने से ऊपर भाई कह रहा है। पुराना टाइम गब्बन है माशाल्लाह, और ये देखें, और माशाल्लाह बिल्कुल वाकई गब्बन खड़ी है माशाल्लाह। ये मुंह से क्या है? कितने सुबह में? पहला और दूसरा सुबह। क्या डिमांड करने लगे आप इनके? 32 हज़ार के हिसाब से। और ये देखिए खीरी भी इसमें माशाल्लाह, ये भेड़ आपके सामने खीरी है, और ये 2 दांत है, होने लगी है आपके सामने मेरे रेट अल्हम्दुलिल्लाह। पहले से यार रेट महंगे हैं सस्ते हैं? पहले से कितना सस्ते हैं? 5 to 7 हज़ार, 10 हज़ार। भाई खुद ही बता रहे हैं आपसे सामने मेरे
पूछ पूछ के आगे आपको बात शेयर करने लगा हूँ। ये मंडी की सूरत हाल है, क्योंकि मेरे भाई वैसे भी मुझे रेट थोड़े मुनासिब मिलते हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा मैं ख़रीदारी करवाता हूँ ना, फिर उसकी वजह से आप मुझे जानवर भी सस्ते मिलते हैं, वो भी जिम्मेवारी के साथ और गारंटी के साथ आपको मिल सकते हैं। बाकी ठीक है मेरे दोस्त, उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के आपको दिखाया होगा। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप मेरा चैनल मुंद्रा गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब करें। आप मेरा फेसबुक पेज आपने फॉलो नहीं किया हुआ, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, आप मेरा फेसबुक पेज भी आप फॉलो करें, ताकि आपको और भी दिलचस्पी से आपको वीडियो मिलती रहे। ठीक है मेरे भाई, आप हमें देखिए इजाज़त। नेक्स्ट जो में हम अपने भाइयों को दोस्तों को वीडियो में मिलेंगे।